किसान और तोता खेत के पास एक नीम का पौधा लगाते हैं। किसान पानी डालता है और तोता उसकी देखभाल करता है। समय के साथ पौधा बड़ा होकर नीम का पेड़ बन जाता है। किसान उसकी पत्तियां बेचता है और खुश रहता है। लेकिन एक दिन अचानक तेज आंधी आती है और पेड़ गिर जाता है। किसान दुखी होकर रोता है। कुछ दिन बाद वहीं से फिर एक छोटा नीम का पौधा उग आता है। किसान कहता है, तूफान पेड़ तोड़ सकता है लेकिन हिम्मत नहीं। चैनल को सब्सक्राइब